गोभी ते आलू हैं मजमा मजमा पीऊ की गई है जूस पीना और करे पाट के बेच खाता था मैं दे तू पिए ये घात ना हां बात नहीं गल तो साफ है जूस पीना चलो तो गुना गल करे सीधा चल शाबाश इधर पीऊ आपे देख गिन नहीं वाचे के हां मजमा जल्दी पी जूस नहीं तो मैं दे रहा मैं आप पीना मैं तो घात तू पी मैं तेरी गल दे हो रही है जी शाबाश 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 और बाकी तो चाचू वडा होके वडा दी खिदमत इने करे जी मैं तेरी करी रख लो था छिक हुन इन करीन इनका इनका शाबाश इनका जिंदाबाद गोभी किवें है गोभी 150 रुपए ए अम्मी देखनी देख गिन गन मैं गोभी आलू सब्जी सब्जी गिन गन है तो अगले कर भाई दी तो नहीं हां बिल्कुल लगे मैं चौका लम तू रिपेयर करवाया ये बात ठीक बता रहे बटन मतलब बन गया गवांडी शहर शेरगढ़ बैठे हैं इतने एक मोबाइल रिपेयर कराना वो कराने पे मोबाइल शॉप वाले बंदे तो प्राइवेसी कैमरे नहीं आना चाहता बाकी अगला सीन तुम देखते हैं मोबाइल रिपेयर कराओ तो बाद शेरगढ़ जितने पे वीडियो शूट करा खत्म हो गए ये साढ़े में देना ये देखिए प्रॉब्लम बन गया अच्छा कोई मसला अच्छा तो भाई जेड़े शाह हुसैन तू या शेरगढ़ वाले तक है जान दो के ना है तेरी दुकान अली मोबाइल है इना दा जी हाँ शाह हुसैन मैं तो दे पे या तू मानी तू मैं दे दे उरू करूँ चक्का वगैरह जो बलोचाला वगैरह जेड़े नज़दीक तू दे दे तो शेरगढ़ के ये बंदा कम करिंदा है मैं बिल्कुल करवांदा बैठा किस तरीके काम करेंगे तो शेयर करे सकते बाकी आए करो तो सहूलत फायदा उठाया करो दूर वाले शहर से बनने अपने नज़दीकी शहर प्रमोट करने बड़ा अच्छा बंदा रिस्पॉन्स मिल रहा है अपने शहर उतारने इस लिहाज में ये हीट गन है थोड़ा फेस वेच को आने पे थोड़े आखिर मुताबिक थोड़ा कम वेच आने पे फेस आए तो कोई मसला नहीं अच्छा फेस ना नहीं फेस थोड़ा इस वास्ते कोई नहीं आता पे थोड़ी आवाज़ से थोड़ा कम आता पे क्योंकि असा हर बंदे तू पहले परमिशन गिनने भी थोड़ा फेस में आना चाहिए या नहीं क्योंकि हर बंदे की अपनी एक प्राइवेसी होती है हर अपने बंदा हर बंदे का अपना स्टाइल होता है तुम दे पे हो तुम तो नहीं समझा सकने जो एदा जो ना हालत जरा खराब है इस दिन बंद आने वाला बटन जो मोबाइल की साइड लगे होता तो मैं इतू गैस करवा जिमें ये बटन है ये साला ये बात पाकिस्तानी जुगाड़ हो इस जगह तो बटन अवेलेबल कोई नहीं लेकिन पाकिस्तानी जुगाड़ के मुताबिक उस बटन बना दे सी तो मैं दिखाना भी बना देना इन फिलहाल नहीं बैठे हैं मत तो टुकड़ा भी चलाना पड़े देखिए कि पाकिस्तानी जुगाड़ लेने थोड़ा वो भी शेयर करेंगे फिलहाल जैक सारा क्लियर हो गया तो चार्जिंग लगा पे ऐसा फिलहाल आई थी दिहाड़ साडा ये तरतीब नहीं बनी क्योंकि अच्छा वॉल्यूम वाला भी बटन थे आवे सन ते इदा ये स्विच डाउन ऑफ ये भी आवे सी हां दी लेडी भेज छोड़ दे यार ते सवाल है ते ओप्पो S37 दी लाजमी ये असा तकरीबन करन दा टाइम नहीं पे के देना है कल ऐसा ये दोबारा कर फिलहाल ऑन हो तो फिटिंग होगी ते कल वजले दी सेटिंग कर तो बाद इधर लुक भी पीछे चेंज हो वैसे सारा सिस्टम डन हो गया जी उस्ताद ऑर्डर देती बैठा सारे दे फन मजदूरी चले सो ऐसा वापस इस रस्ते नाल मैं आंदा पे हम इस रस्ते नाल आंदा पे हम सामने शेरगढ़ शहर जेड़े मंडे पे मस्जिद अपने सियान करो सारे मैं तरफों मोहब्बत पर सलाम ही हो गया थोड़ी शहर दा सब ज्यादा कहना है जनाब मुबशर अब्बास के इन्हां दी फरमाइश है मैं डक के कि यार सारी दुकान प्रमोट करो चा जो काम तुसा करिंदे हो शेरगढ़ दे आवाम नो नजदीक का इलाके शाह हुसैन या इस साइड जो मेरी व्यूअरशिप पे मकसद नून भिडवाल बलोचला मकसद नजदीक जेड़े मंडे पे जो शहर लगता है मुनासिब पहुंच सकते हो उस तो काम करवा सो केड़ा काम भाई करेंदा थोड़ा अपनी ज़बानी दसना सब के करेंदे दसने में दुकान सामने आवने जनाब विंडो दरवाजे शटर गेट कोई अपनी विंडो बनाई दिखा ये सामने विंडो बनी अच्छा ये सामने विंडो बना खलोता है जी शटर गेट अच्छा शटर गेट को बने पे थोड़े कोल जी वो इस्तेमाल नहीं अच्छा शटर गेट हो गया उस तो अलावा ड्रिल मशीना दा काम करिंदा है ट्रंक पेटी नाली के सीजन आने वाला जट फिरावा वास्ते एक खुशखबरी है कि ड्रिल मशीन रहमान जोराबाद दा स्पेशल ड्रिल होंदा ट्रैक्टर दे उत्ते लगदा एक ते डाउन ड्रिल होंदा हल्ला दे उत्ते लगदा इना डोहां दे काम करिंदे डोहां नु ए रिपेयर करिंदे को मसला है तो बी बंदी होवे नाली कोई मसला होवे टोटल काम करिंदे और के करिंदे जी ये विंडो दरवाजा हो गया थ्रेशर दा काम हो गया जनाब जबरदस्त अच्छा पेटियां वगैरह बना दो ये बना दो तुसा जहेज दा सामान ही बनाने हैं देन आओ मैं थोड़े नाल आओ थोड़ा अंदर विजिट करवाने आ जा इथो क्या है को दाज वगैरह खरीदने होंदे ये देखो इनको सारा सामान पे मैं लाइट बार
ये चादर आई पे चादर जी सारे को आई पई है 045 है जी जिंदाबाद इंशाल्लाह से सामने देखो पेटियां दा जनाब सामान सारे को कटे हुआ खड़े जी डन असे पेटियां ही बनाएंदे हैं जी वो 4 पाइयां हो गईयां ये ड्रिल ये सामने 4 पाइयां खलोते हैं ड्रिला पाइयां ये सारे को जी हाजिर है ट्रांग पेटियां तैयार ही हैं जी ते इंशाल्लाह जहेज दा माल होवे ते जितना मोहब्बत प्यार होवे अस जनाब अपने इलाके वाले नाल ताउन ही करिंदे मोहब्बत प्यार करके अपना नाम ते नंबर बोलो वीडियो दे मेरा जी नाम मुबशर अब्बास गिल है ज्यादा बंदे मैंने बेहतर ही जान दें जी ते मेरा नंबर है 0341 403 9912 ते ये जनाब सारा जामा मस्जिद दे बिल दनो के बड़ी मस्जिद शेरगढ़ शहर दी बड़ी मस्जिद बिल्कुल सामने दुकान है ते जेड़ा बंदे नंबर सुने है सिर्फ काम वास्ते कॉल करनी है मेरे नंबर है कोई नहीं मेरा नंबर मंगण वास्ते कॉल नहीं करनी काम वास्ते कॉल करे सो ये बड़ा थोड़ा तावन करे सी और स्पेशल जेड़ा मेरा रेफरेंस दे सी उस नाल मजीद तावन करे सी और कोई गल जनाब दस के कोई घर का ही काम होवे तो इंशाल्लाह सारे को बिल्डिंग प्लाट डिलीवरी सिस्टम है छोटा प्लाट है रखे को घर को टचिंग फुचिंग होती तो डिलीवरी सिस्टम ये तोड़ लगे रहने वो सारे को ही है इंशाल्लाह वो ये सरकार के लिए जनो इने को देखन मशीना वगैरह इन के ड्रिल वगैरह सारा सिस्टम है ना को सारे मुकम्मल सारे को मौजूद हैं मैं अपने भाई दा मुकम्मल जनाब दुकान दो विजिट करा देती हूं और हुक्म खुदा का मेहरबानी जनाब अल्लाह तआला खुश रखे और सारे बंदे जेड़े मेरी वीडियो देख के आए मेरे रेफरेंस दे मजीद थोड़ा मोहब्बत प्यार तो थोड़ा सहूलत देसी अगले सीने मिलते हैं भाईजान हुन खुश हो इजाजत है अल्लाह ये जनाब हुन आ गया है इतने न्याज दुते ये खाने हैं खावन तो बाद लोकन खवाने हैं ते बात थोड़ा अगला सीन दिखाना पहले मैं खा गया ना चम्मच ही मेरी बस एक चम्मच दे में इतने बाहर के थोड़ा टेस्ट चेक करें एक कहीं बचा के रखी रखें टेंशन नहीं है मैं तो लंगर खवाने वास्ते देते पे 1 2 3 4 प्लेटों ने मंजी भरी खिलौते हैं कुछ हेठ रखे खिलौते हैं भाजी में बंदे आसमान 4 खाएंदे वैसे आप मैं खा गया तो सीने दिखाए बहुत ठीक लगी ये मैं वापस जिले इस पास आंदा पे हम तो जेडे मेरे शहर दे निके निके फिरा ना वो सादा व्लॉग तो चैनल लेना थोड़ा अपना है तुसा अपना ना चैनल में बारी बारी ना यस मासूम रिया यस मोहम्मद शफात हुसैन मीसा मुबारक सैम रिहा आदिल शहरियार जुल्के गुड हो गया अच्छा मोहब्बत तो वीडियो बनाने दे दी तो कोई ना के आखना चाहते के दसना चाहते दसो तो मैं बन्या दे चाहने यार रोज ओ टक टक वाली गेम लगी तो कोई ना हां मैं ओ यार चला के थोड़ी दिखाओ ना तन सांस लबीता अच्छा हां भी चला के दिखाओ ये देख हर बच्चे से चल भाई मिशन चला फुल तरीके ना चला चल चला हुन चला ये स्पीड बना के आज एंगल रखे हां जिंदाबाद वाह ये कारीगर थी चल शाबाश सीधा करो चला ए आधे इंडू उंगली रख के तो पहले बराबर रखना बजे बराबर उसके बाद तो ये दो बराबर है मैंने मैं तो का पुयो रुकसी को दिखाए भाई वाह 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 चला ये इंशाल्लाह 10-15 ने तो कारीगर थी वैसे पूरा उडू देख उडू नाल शाबाश ए कमाल नहीं तू भाई हाल हां तकरीबन 10-15 ने चलेगा रहना लगातार तो सीख वैसे तो चला बात भी फिट गुड हो गई अगले सीन अच्छा तू चला करेगा हाँ वो शोर मुख्तार है हाँ वो देख और मैं तेरे कर दे चला मैं तेरे कर चला हाँ इतना ही चला आराम से चला मैं नर्वस ना चले हां बहु बस थोड़ी स्पीड बढ़ा स्पीड दे नहीं वो हो दे चल दे ए नहीं वो मिस वासे चला आ तू चला के ना बड़ा कारीगर हां कारीगर चला कारीगर चल चला अच्छा पहले इन चला मंडे चल भी चला छोड़ चला चल शाबाश सादा कप्तान दा कैप्टन है इस दाई नहीं है सादा ओए मिस में तू चला ना आवे कैप्टन चलो एक और मिस में चल मिस में हाँ नहीं ये छोड़ ठीक अच्छा ठीक है मैं वहां दबे बाय बाय गुड बाय मैं एक महीने का डांस दिखा थोड़ी जा अल्लाह तेरा खुश है फिर अल्हम्दुलिल्लाह ए तेरी मेहरबानी से वीडियो पक्की चढ़ पक्की मैं दिखाओ बस ए
सारी पारो खली है भाई रेडी पर मल्ली है। अच्छा पारो केड़ी ये पारो ये तलाश है ये बैक अलग दफा। अच्छा ते वही कह रहा तलाश है नहीं मम्मी सम पारो ही ना ना ये उर्वा खान मैं मल्ले खली है ए निकू मैं शुरली बदमाश ए भाई बच्चियां दा प्यार मोहब्बत है मुरली बदमाश मुरली तो बदमाश शुरली बदमाश हुन खुश हो डन मैं वन्या ठीक है शहर यार आज नाश्ता अलग अचार और लस्सी जय नाश्ता करना वेलकम। मैं तो तुम चेक करावा रब दी कुदरत सुभान अल्लाह बरसात चेक कर माशाल्लाह अंदर पानी पानी बहुत वड्डी बारिश। मैं जल्दी जल्दी धा गिना क्योंकि बारिश जो न था बात हाय हाय एंजॉय था। तो पहले सीने को देखना बात राज की कितनी स्पीड की बरसात है फुल मूसलाधार बारिश में धा गिना बस कमाल हो गए। पानी चेक करो पानी चेक करो पानी चेक करो पानी चेक करो कम से कम लगातार 40 मिनट तकरीबन ज़्यादा घट भी हो सकता है हिक्के स्पीड बारिश आई है तो हर शय नीट एंड क्लीन पई है। तो हूँ मछली फार्म बने खलो मैं रज के धाता पर धा धो के फ्रेश हो के नवे कपड़े पा के हूँ चाह पीवन तैयारी चाह पीते हो तो मिलना। मैं एक चीज़ तारफ़ करवाना भाई और सफीला तो बर्तन की मिटेंगे नहीं चेक कराना तो असली मज़ा चेक करो। चाय गर्मा गर्म चिट्टी ना सुपर बिस्किट तुम्हारा नहीं तय मारी सर ना लाना चल रहा सर्वर है असा बैग है जनाब को 15-16 मॉडल जेलाई दे विच ते जेलाई क्यों चढ़िया थोड़े तरीके कार डायरेक्ट सुना लुटी होने वास्ते तैयार है। हां एक क्यों बन गया खरारी जल्दी लगता सारी गड्डी खराब हो गई। स्पेशल गड्डी में गए बैठे हैं प्रैंक शूट करने वास्ते जय प्रैंक देखना हो तो बड़ा जबरदस्त प्रैंक होना तो चेक करे लेकिन प्रैंक की वीडियो तो सीन कोई ना पसंद बात थोड़ा मसला मजा खराब थी था ठीक है कश चल दी खत्म चलो कोई ना लग रहा स्टार्ट थी पर ओहो मानी बैठे स्टार्ट थी अच्छा वो दूर को त्रुट काट गेट रखी हुआ था इडू है इडू देना लगे बारह बजे गल अल्लाह चल गई ओ शुक्र है प्रैंक बनवाने है बात भावे जो मर्जी थी बात क्यों ना है चल अल्लाह खैर लोकेशन ते मैंने पे प्रैंक शूट करना है पसीने बड़े टाइट आंदन लोकेशन तो मैं प्रैंक शूट करना है जेड़े हजरत प्रैंक देखना होवे ये दादी को कार खसने से लूटने से ते मकसद गल है भाई वो प्रैंक वाली वीडियो तो जबरदस्त होसी ते बदे दी थोड़ा दसने पे हैं भाई दा के तरतीब निजाम लागू अगर लगे वो उठ तक ताकि तो से तन हां मोटरसाइकिल है तो नहीं ये और तरतीब मैं तुम समझा के ना ऐसा वो उस तक बजाने बात तन लुट के तो करो तो बजाओ ठीक है तो इस तक लगा हुआ है ना तकरीबन भाई की करा जा तक जितने बजा रहा है हुन को ठड़ी हवा आई है। अच्छा खैर भाई सारी टीम नु मैं स्टोरी समझा के डायरेक्शन दे के क्योंकि इस प्रैंक दा सारा सिस्टम मेरे कोल है ता उस बाद मैं प्रैंक शूट करके ना प्रैंक अगर तुम देखना होवे ता मैं लिंक तो देख आई बटन है एंड स्क्रीन ते हर पासे वो तरतीब चले सो ते मैं तक लिसन बस दादा बस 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 गमन यार खुली जाते
चलो के मैंने आई देखो पानी तो बंदे इधर माल ना सकता ओ सीट इतना ज्यादा खुली शाह लोड़ी का है ओ जड़ी जगह बराबर जा नहीं पई फिट ने बस हम जाग लेंदे बदे में सर लुटना किते बदी में गाले पे चोरी ना ले तो लुटी बना ले ना ले चल दादा ते हुन मैं तन गल समझाऊंगा आ बे छोरो नहीं लगो असा दरिया पूजा यस कर बहुत ज़्यादा हार के चखना है असा जनाजे शामिल होंगे पे हैं कि तो सीन से दिखा है क्योंकि बहुत गमगीन से मेरा ये समय सक्का चाचा फोत हो चाचा इस तरह फोत होया मेरे अबू के नाल रल के जमण वाला भाई कोई नहीं लेकिन ये बंदा फोत होया है जैसे जनाजे में शामिल होने वेंदा पिया इसदी अम्मी दा मेरे अब्बे दूध पीता ही था दूध पीने वाला बंदा सक्का भेरा थी वेंदा असां जनाजे पहुंचते पे जनाजे पर मनाज़र देने सारे दुआ करनी है जन्नतुल फिरदौस आला मकाम दे पहुंच के तुम जनाजे मनाज़र दिखाने आवाम जमा होंदी पे सारे जेड़े ना लवाकीना रिलेटिव सारे जमा होंदे पे जनाजा पहुंचते काफी आवाम है माशाल्लाह हर कंज छोड़ के लगेगे मामू ओ मामू अल्लाह के हवाले हो मेरा बचड़ा बनाई तस्वीर हां बना ले फलक की ना अल्हम्दुलिल्लाह जनाजा पढ़िया से जनाजा पढ़ के खैतखानी बखी है थाना अगला सीन दिखवाएंगे हम सारी आवाम वापस वेंदी पई जनाजा पढ़ के दुनिया फानी सारे हिकरे चला हुआ